गाइस मॉल घूम रहे तू, मैडम को आईफोन 16 प्रो चाहिए। आईफोन 16 प्रो चाहिए आज ही, नहीं तो बात ही नहीं करूंगी। कितना खर्चा करवाती है ये? गाइस कमेंट में बताओ, दिलवाओ की नहीं। दोस्तों आज हम आए हैं दिल्ली के सबसे मशहूर मार्केट में नवरफ, जहां मिलता है सब कुछ, चप्पल से लेके चमत्कार तक। अरे ओए, तू वही इंस्टाग्राम वाला बंदर है ना, बहुत वायरल हो गया है तू। चल दिखा जरा तेरी इन्फ्लुएंसर वाली हवा। अबे भाई, मैं तो सिर्फ कंटेंट बना रहा हूँ, तू तो रियली बना देगा जिंदगी की। बस भाइयों, आज का व्लॉग यहाँ खत्म करते हैं और अगर बाचा तो कल मिलते हैं नए कंटेंट के साथ। लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब कर लो, वरना अगले व्लॉग में तू भी पकड़ा जाएगा।